हमारी गाड़ी पहले कंपन बहुत हो रही थी, अभी देखिए गियर के पास देखिए अभी कंपन नहीं हो रही है, एकदम परफेक्ट हो गई है। गाड़ी पूरी मिसफायर हो रही है। अब इसमें हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूँ आपका नया वीडियो में। गाइस गाड़ी है अपने पास कोरोला, टोयोटा की कोरोला है और गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम आ रहा है गाइस, ये दिखाता हूँ इसमें। ये देख रहे हैं गाड़ी कैसा वाइब्रेट कर रही है, ये देखिए। ये गाड़ी ना मिसफायर हो रही है, ये देखिए कंपन देखिए गाड़ी का। गाड़ी पूरी मिसफायर हो रही है। अब इसमें तो खोलते हैं कवर, इसका कवर खोलो भाई। और ये देखिए इसमें कौन सा सिलेंडर काम करता है। सबसे पहले तो काम कर रहा है। इसमें ना गाइस कॉइल से चेक नहीं कर सकते हैं, तो इंजेक्टर से ही चेक करना पड़ेगा वरना गाड़ी बंद हो जाती है। पहले 1 नंबर देखते हैं। 1 नंबर चल रहा है, 2 नंबर नहीं चल रहा है, 3 नंबर भी चल रहा है, 4 भी काम कर रहा है। खाली इसका 2 नंबर खराब है। ये 2 नंबर कॉइल खोल के देखते हैं। अभी देखिए गाइस हमने ये कॉइल अल्टा पल्टी कर दी है, इधर से उधर कर दी है चेक करने के लिए कि क्या तकलीफ़ हो रहा है। ये देखिए अभी 1 नंबर काम नहीं कर रहा है गाइस, अभी 2 नंबर परफेक्ट काम कर रहा है। देखिए फाइनली इसकी कॉइल ख़राब है, ये कॉइल को नया डालते हैं, दिखाते हैं। सो फाइनली हमने एक नया कॉइल मंगा लिया है इसका। ये देखिए एकदम ओरिजिनल कॉइल है, टोयोटा डेंसो। तो अभी हम इसको इंस्टॉल करते लगाते इसके अंदर, लगा के फिर देखते क्या कंडीशन। देखिए गाइस इसमें ये वाला कॉइल डाला था, इसका कोई मतलब न कंपनी नाम वगैरह कुछ है ही नहीं। कंपनी का है लेकिन ये वो डेजी करके कंपनी का है, तो इसके वजह से ये कॉइल चल नहीं रहा था। तो अभी फ़िलहाल इसमें नया कोई दूसरा कॉइल डालते हैं एकदम ओरिजिनल। गाइस हमने फाइनली इसको अभी लगा दिया है, अभी स्टार्ट करके गाड़ी चेक करते हैं। ये देखिए गाइस हमारी गाड़ी पहले कंपन बहुत हो रही थी, अभी देखिए गियर के पास देखिए अभी कंपन नहीं हो रही है, एकदम परफेक्ट हो गई है। पहले वाइब्रेशन बहुत था गाड़ी के अंदर। ये देखिए गाइस एकदम गाड़ी हमारी परफेक्ट हो गई है। सो गाइस मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू। और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए आप लोग।